क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे अजीबोगरीब रिकॉर्ड मिली है चार्ल्स ओसबोर्न से। 1922 में इन्हें हिचकी आनी शुरू हुई और ये हिचकियां पूरे 68 सालों तक चली। जी हां, 68 साल। सोचिए, खाना पीना सोना, हर पल हिचकियां। डॉक्टरों ने हर इलाज आजमाया पर कुछ काम नहीं आया। फिर भी चार्ल्स ने हार नहीं मानी। उन्होंने शादी की, बच्चे हुए और अपनी खेती का काम भी करते रहे। उनका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में दर्ज हुआ। और फिर 1990 में 68 साल बाद अचानक हिचकियां रुक गई। एक साल बाद 97 साल की उम्र में उनका निधन हो गया। चार्ल्स ऑसबोर्न, जिसने हिचकियों के साथ भी एक शानदार जीवन जिया। ऐसी और कहानियों के लिए हमें फॉलो करें।